So welcome to the NH8, Gujarat busiest highway, Gujarat number 1 highway. શું છે? गुड मॉर्निंग लवली पीपल। टुडे इज संडे और अभी बज रहे हैं 8:30 और हमारी शुरुआत हो चुकी है संडे राइड की। जो प्लानिंग एकदम एक्चुअली बनी गया क्योंकि आज मुझे निकलना है वडोदरा। मैं बहुत दिन पहले जाने वाला था वडोदरा क्योंकि मेरे एग्ज़ाम से सबमिशन है, आपको मालूम ही है, लास्ट ब्लॉग में मैंने बताया था। पर मेरे बाइक में थोड़ा मेजर प्रॉब्लम आ गया था, बहुत बड़ा वाला मेजर प्रॉब्लम, जिसके बिना मैं वो ठीक किए बिना मैं जा ही नहीं पाता। उसके करने के लिए 2 से 3 दिन लग गए मुझे, क्योंकि पहले तो हम लोग कंफ्यूज थे कि बाइक में मेन प्रॉब्लम क्या है। उसकी वजह से फिर थोड़ा मैंने नेट पे रिसर्च किया कि ये प्रॉब्लम आ किस ले रहा है, तो एक्चुअली में बाद में मालूम पड़ा। उसके अभी मैंने थोड़ा बहुत शूट किया है जो आप अभी थोड़ी देर में देखेंगे। उसके पहले थोड़ी गुफ्तगू कर लेते हैं। आज का राइडिंग किलोमीटर है 81 किलोमीटर अराउंड। वडोदरा मेरे घर से पड़ता है 80 किलोमीटर और वहाँ से मुझे 10 किलोमीटर आगे जाना है जहाँ मैं रहता हूँ और हमारे फ्रेंड्स। सो द वेदर इज़ बिट कंफर्टेबल क्योंकि अभी यहाँ पे गुजरात में समर का माहौल स्टार्ट हो चुका है। बट सुबह निकलने का बस एक ही रीज़न था कि गर्मी नहीं मिलेगी, और ये एकदम परफेक्ट टाइम है वेदर के लिए क्योंकि राइडिंग जैकेट पहना होता है तो बहुत गर्मी लगती है एकदम। क्योंकि लास्ट ब्लॉग आपने नहीं देखा होगा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी। मैं लास्ट ब्लॉग में हालोल जब गया था तब बहुत ही गर्मी थी एकदम। एंड इन दिस वीडियो यू विल फाइंड समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग और बहुत मेजर प्रॉब्लम सॉल्व होंगे ये व्लॉग में बाइक के रिगार्डिंग, स्पेशली फॉर द अपाची एंड पल्सर ओनर्स जिन्हें आगे जाके थोड़ा प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है साइलेंसर के साइड में। वीडियो देखने के लिए पूरा वीडियो देखिएगा, पूरे वीडियो में बने रहिएगा कि मेन प्रॉब्लम क्या था। अभी बाइक में प्रॉब्लम आ गया है, जो साइलेंसर का जो सारे बोल्ट आते हैं वो सारे ढीले हो चुके हैं। उसके वजह से साइलेंसर में बहुत वाइब्रेट हो रहा है, तो दीपेश अंकल अभी वो चेकअप भी कर रहे हैं सब। आई होप कोई सीरियस प्रॉब्लम ना हो। और यहाँ पे आता है हमारा सबसे बड़ा ट्विस्ट, हमारी सबसे बड़ी गलती। जो हमें सोच रहे थे कि बाइक में एकदम माइनर प्रॉब्लम है, बट निकला एकदम मेजर प्रॉब्लम। जो साइलेंसर का अंदर का पार्ट आता है कन्वर्टर, वो टूट के आगे की साइड आ गया था। दैट्स वाई हीटिंग प्रॉब्लम होने की वजह से हमारी बाइक बहुत ज़्यादा वाइब्रेट करती थी। तो उसका बस एक ही सॉल्यूशन था, जो गैस वेल्डिंग और इलेक्ट्रिक वेल्डिंग होता है वो। तो हमें जाके वो पहले इलेक्ट्रिक वेल्डिंग और गैस वेल्डिंग करवाया। इलेक्ट्रिक वेल्डिंग कराया बेसिकली, गैस वेल्डिंग की ज़रूरत नहीं थी। तो इलेक्ट्रिक वेल्डिंग करवा के हमने वापस ज्वाइन किया बाइक को, साइलेंसर को बाइक के साथ, और उसे हमने टेस्ट किया। जैसे आप लोग आगे देखेंगे जैसे टेस्ट किया, और उसकी वजह से हमारा हीटिंग प्रॉब्लम और वाइब्रेशन का प्रॉब्लम एकदम हट गया। और मेजर अपाची ओनर और पल्सर ओनर को ये 20,000 किलोमीटर के बाद ये प्रॉब्लम आती ही है। मेजर प्रॉब्लम ही है इसे कह सकते हैं हम, क्योंकि इसे हम इग्नोर करेंगे तो आगे जाके सीवियर इंजरी कुछ भी हो सकता है बाइक के साथ। ये मोस्ट रिकमेंडेड था ये बाइक में करवाना, तो बस यही करवाया। आई होप यू फाइंड दिस इंफॉर्मेटिव दिस वीडियो। इफ़ यू डिड देन प्लीज़ हिट द लाइक बटन, और मिलते हैं आगे, चलिए। एंड थैंक्स टू दीपेश अंकल और धवल भाई हु हेल्प मी आउट थ्रू आउट द सर्विस और थ्रू आउट द साइलेंसर प्रॉब्लम। उन लोग नहीं होते तो ये बाइक मेरा ये प्रॉब्लम सॉल्व ही नहीं हो पाता, क्योंकि यहाँ पे किसी को ये चीज़ मालूम ही नहीं है। कहीं कंपनी में भी शायद ही मालूम होगा उन लोग को, क्योंकि ये चीज़ कंपनी में उन लोग ठीक करके देंगे ही नहीं। उन लोग डायरेक्ट बोलेंगे कि साइलेंसर पूरा रिप्लेस करवा दो। वो तो बहुत बड़ा खर्चा आ जाएगा। You like the content, I hope you like the video which was the flashback जो मैंने बाइक का थोड़ा रिपेयर करवाया।
फॉर द अपाची ओनर्स और पल्सर ओनर्स जिसको भी हेल्पफुल हुआ हो तो प्लीज़ शेयर इट और प्लीज़ लाइक दिस वीडियो। फुल करो अंश। Feeling little bit sleepy because I slept last night around only 3 to 4 hours only because I saw the movie White Tiger which is highly recommended to all। बहुत ही अच्छी मूवी बनाई है। सो वो देखते देखते मालूम ही नहीं पड़ा कब रात के 2 बज गए और सुबह 7 बजे उठना था तो जल्दी उठ के निकल गया फिर मैं। और कोई बात नहीं, राइड कर रहे हैं तो नींद भी टूट जाती है। अच्छा वेदर है अभी और आसपास ग्रीनरी बहुत ही अच्छी है, सारे आसपास फार्म का लैंड है। और ये रोड पे बाइक बहुत ही सावधानी से चलानी पड़ती है क्योंकि ये जो बड़े बड़े डंपर्स है बहुत ही है ये रोड पे। A few moments later. तो वी आर कंप्लीटिंग अराउंड 50 किलोमीटर और बस यहाँ पे सावली करके एक जगह है, वहाँ पे स्टॉप लिया है मैंने टी ब्रेक और वाटर ब्रेक के लिए। तो बस यहाँ से वडोदरा है 50 किलोमीटर अराउंड और वडोदरा जाके आपको मिलता हूँ। तब तक आप टाइम लैप्स थोड़ा देख लीजिए। सो आई एम गोइंग टू डन विद द टी ब्रेक और बस निकल चुका हूँ वडोदरा जाने के लिए। और गाड़ी का परफॉर्मेंस एकदम फर्स्ट क्लास हो गया है अब जब से वो मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है। अब यहाँ से अराउंड है बस 20 किलोमीटर वडोदरा। वाह, फ्रंटे ये गाड़ी का भी ज़बरदस्त क्रेज़ था यार मार्केट में पहले। लुक एट द डस्ट मैन, बाप रे बाप कितना डस्ट। ये जो ट्रक वाला है आगे उसने इतना डस्ट उड़ाया है कि पूरा गोप्रो पे डस्ट हो गया था। अभी 10 बज रहे, भले ही आज संडे है फिर भी ट्रैफिक तो मिलेगा सुबह सुबह। तो यहाँ से मैं एक काम करूँगा, डायरेक्ट हाईवे निकल जाऊँगा जो गुजरात का सबसे बिजीएस्ट हाईवे है NH8 उधर। શું છે ભાઈ? શું છે? उल्टा तरह से ओवरटेक कर रहा है और मुझे देख रहा है, पागल। सो वेलकम टू द NH8 गुजरात बिजीएस्ट हाईवे, गुजरात नंबर 1 हाईवे। और अपन आज यहाँ पे पहली बार मोटो ब्लॉग कर रहे हैं तो बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे, ये रोड पे, सॉरी ये हाईवे पे। और ये हाईवे सीधा बॉम्बे तक ऐसा ही निकलता है। A few moments later. Finally back at home, back at my second home.
और बस ये वीडियो के लिए भी इतना ही रखते हैं। इफ़ यू लाइक द वीडियो प्लीज़ लाइक एंड शेयर, और सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना। इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर देना, क्योंकि वीडियो लेट आती रहती है मेरी, तो इंस्टा पे आपको पहले अपडेट मिल जाएगी। सो मिलते हैं कोई अच्छे से मोटे ब्लॉग में। टिल देन स्टे सेफ एंड स्टे राइट, बाय। सूखा शाहरुख।